सीन टाइट होदी जीन नजरा तो ठकदी है सोनी बड़ी लगदी बरान कुड़ी माचिस की क्या जरूरत है डार्लिंग, सालों को तरक्की से जलाएंगे। Yeah, wanna know what it's like? Baby, show me what it's like. I don't really got no tights. I just wanna fuck all night. Yeah, yeah. Oh, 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 baby, I need to know. I just been fantasizing, and we got a lot of time. Baby, come throw the pipe. Gotta know what it's like. Yeah, yeah. Oh, oh, oh. मेरी पहली मोहब्बत है, मेरी पहली ये चाहत है, मेरी इतनी सी हसरत है, गले लग जा न जा। तेरी बाहों में राहत है, तेरी जुल्फ। एक ही पटाओ लेकिन मस्त पटाओ, बिल्कुल मेरे जैसी। माने न माने कोई दुनिया ये सारी मेरी इश्क की है दीवानी। किस किस को सफाइयां दूं, बस बुरी हूँ, बात खत्म। खूबसूरत लड़के को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? I love you। मछली जलती लानी है, वो मछली वाला चोट है मछली। बाजरे दा सिट्टा वे असा तली ते मरोड़िया रुठड़ा जांदा मैया। बाजरे दा सिट्टा Hey, are you in love? तुझ पे प्यार आया। जिंदगी बर्बाद हो गया। इनको आता ही नहीं है, इनको पता ही नहीं है, इनसे होता ही नहीं है, रोमांस नहीं करते, डांस। अलेक्सा मेरी तारीफ करो। तारीफ तो कर दूंगी, लेकिन फिर नजर कौन उतारेगा? Put the gun in the holster, and then baby I got you. I'm freaking it out, 'cause I'm watching trying to touch it, I was peeping it out. She turned around and was trying to put my dick in the mouth. I let her. वल्लाह हबीबी, हम नहीं सुधरेंगे कभी भी। चलो तुम बहुत चिंता ना करो, हम वीडियो रिकॉर्डिंग ऑन कर लेंगे। कोई लड़की अगर आके छेड़ेगी तो ये साले भाई सोशल मीडिया पे जस्टिस मिल जाती है। आज लेंगे, बहुत लड़की आ रही है भाई, देख के दो हैं। हाँ कुछ नहीं तो साले 60-65 फॉलोअर तो मेरे भी हैं इंस्टा पे, डाल ही देंगे साले, क्या पता